Hello everyone. Hi guys. So we are officially going live today and with Mr. Dinesh Mohan. As you all know that he is a super actor and a person who have an amazing successful journey. Hi Neha. Hi Gunjan. We have a lot of people joining in. Looking forward. Thank you so much for giving me such a lovely response. Hi Suman, thank you for joining in. Hi Ritu. Hi Nikhil. So good to see you all, and thank you so much for giving a lovely response to my health talkies. This is the second episode I am doing, and I personally feel ki aap sabko bahut maza aa raha hai, and that is why jo motivation and inspiration aapne mujhe di hai, उसी की वजह से सेकेंड एपिसोड में मिस्टर दिनेश मोहन इज जॉइनिंग अस. ही इज़ द वन ऑफ द फेमस सेलिब्रिटी नोन एंड एक सक्सेसफुल जर्नी उनकी एक बहुत इंस्पिरेशनल स्टोरी है. व्हाट आई फील पर्सनली हम सबकी एक बहुत अच्छी स्टोरी होती है, एंड सर की बहुत फेमस है. आई मेट हिम पर्सनली ट्वाइस इन डिफरेंट अवार्ड शोज in my Women's Day Award, and he was there, and I love the way he dress up. I love the way he's a truly inspiration, and he started his journey and he became successful when he's 60 plus. So personally I think there is no age for success. Hum logo ko mehnat karte rehna chahiye, and you know we can be successful anytime. And thank you so much Deep for joining in. Hi Akshay. Hi Prince, thank you so much. Thank you Gurpreet for joining in. I have my old students coming. Yes, thank you. I hope all you doing good. Yes, we are just waiting for Mr. Dinesh to join in. And guys, he's one of the passionate person I have seen in my life of fitness. And thank you Deep. Thank you for your wishes. And yes, so I was talking about sir. He's just joining in. Let me just invite him for the chat. So just waiting for him to join in. Connect. Hello, hello sir. Hi, how are you? Good evening. So good to see you. Yes, same here. Thank you so much. And it's our pleasure to have you on Health Talkies. And believe me, all my students and all the fitness trainers of fitness industry were really waiting for you to join us. So nice. I was just talking to them before you joined in and given your introduction. That I am the big fan of yours, and main aapse already do bari pehle mil chuki hu. And it's a blessing for GFA, Go Fitness Academy, that you are here with us. And a lot of questions are coming. So I really want that aap apna please thoda sa kuch apne baare mein bataiye, then we can continue. I'm a very down-to-earth man and a very simple person. And I don't know ye sara success aur ye sab mujhe kaise mil gaya. But ab jab mil gaya, toh I totally, totally appreciate it. I totally respect the position that I find myself in, and I'm a model and an actor, and was very lucky that the industry received me with open arms. And last year, four of the major films that released in Bollywood and in the South had me also in important roles. So I'm very lucky and very blessed. Good sir, so maine aapko zyada se zyada, I think aapka first टेलीविजन शो था सोनी पे, उसको वहां पे मैंने देख के आई बिकम बिग फैन ऑफ योर्स. एंड धीरे धीरे आई रियली लव द ग्रोथ इन यू नो ऑल द एडवर्टाइजमेंट्स एंड योर फैशन वॉक्स. आपको देखकर इतना अच्छा लगता है कि आई थिंक सक्सेसफुल होने की कोई एज नहीं होती. राइट, एज नहीं होती. यस दैट्स राइट. सो थैंक यू सो मच सर वंस अगेन फॉर ज्वाइनिंग इन. थोड़े से मेरे स्टूडेंट्स हैं और मेरी टीम है, उन्होंने आपके लिए कुछ क्वेश्चंस दिए हैं. सो अगर आप बोले तो मैं एक एक करके आपको शूट आउट करूं क्वेश्चंस के साथ. सो
बेसिकली सर आपकी एक अपनी एक इंस्पिरेशनल स्टोरी है कि इस एज में आके यू नो पीपल कॉल यू सिल्वर फॉक्स. तो आपको क्या इंस्पिरेशन थी आपकी लाइफ में जो आपको इस एज में आके आपको मोटिवेशन मिली, आप थोड़ी सी हमें प्लीज शेयर करिए. मैं बहुत देर से डिप्रेशन में था और फिर वेट गेन होता गया और बहुत सी मेडिकल एलिमेंट्स हो गई। अब तक सबको पता है इन बातों का। हाँ और जी फिर काफी टाइम इस तरह रहने के बाद फिर जब चलना फिरना बंद हो गया, इनवैलिड हो गया और बेड से लग गया, तो फिर बहुत ज्यादा फेडअप हो गया था लाइफ से। सो यू नो जो मुझे लुक आफ्टर कर रहे थे तो मेरे को फिर उनपे भी आई यूज टू हैव इमोशंस टूवर्ड्स देम के इनकी लाइफ मैंने बहुत खराब कर रखी है। तो इन सारी चीजों ने मेरे को कंपेल किया दैट आई शुड एंड माय डॉक्टर एंड साइकियाट्रिस्ट यू नो टोल्ड मी के वेट लॉस से भी बहुत फर्क पड़ जाएगा आपकी एलिमेंट्स में। सो जस्ट गिव इट अ ओके ट्राई यू नो। मतलब दवाइयों से भी पड़ता है और वेट लॉस से भी फर्क पड़ता है। तो आई डिसाइडेड दैट आई शुड लूज द वेट यू नो, बिकॉज अगर किसी एलिमेंट से छुट्टी मिल जाती है वेट लॉस। आई वेंट ऑन अ डाइट एंड एज आई स्टार्टेड लूजिंग वेट आई बिकेम मोर एक्टिव, आई स्टार्टेड वॉकिंग हाँ एंड जी द एलिमेंट्स हैड गॉन एंड ज्वाइंड अ जिम, देन आई ज्वाइंड अ स्विम पूल एंड धीरे धीरे वो फिटनेस वाला सारा जो है वो होता गया। सो आई वॉन्टेड टू लिव अगेन बेसिकली यू नो प्रोडक्टिवली। तो दैट वॉज द इंस्पिरेशन ओके सो सर कहीं ना कहीं जब आपको आपने एक स्टेप सोचा होगा कि मुझे अब बस दिस इज द हाई टाइम, आई जस्ट वांट टू गेट अप अगेन एंड लुक ग्रेट. सो इनिशियली आई मैंने आपकी बहुत पिक्चर्स देखी हैं. यू आर राइट, यू वर रियली अ डिफरेंट मैन. यू यस फ्रॉम 125 kgs टू 60 kgs मीन्स अ लॉट टू पीपल, एंड स्पेसिफिकली जब कोई डिप्रेशन में हो. वेट लॉस के अलावा भी आपने कुछ फॉलो किया, जैसे कि हम लोग काफी फोकस करते हैं, चाहे उसको हम मेडिटेशन के थ्रू लेके जाएं या NLP के थ्रू लेके जाएं, तो कुछ ऐसी चीज जो आप दूसरों को भी गाइड करना चाहें थ्रू आउट. बिल्कुल। बिकॉज यू नो जो मेरे द सर्कमस्टांसेस दैट आई फेस्ड इन लाइफ वर वेरी ट्रेजिक एंड वेरी नेगेटिव। सो व्हेन आई स्टार्टेड कमिंग आउट ऑफ माय डिप्रेशन तो मुझे बहुत सजेस्ट किया गया कि थोड़ा स्पिरिचुअलिटी के बारे में स्टडी करो, लाइफ एंड डेथ के बारे में स्टडी करो, अच्छी अच्छी बुक्स पढ़ो। सो हाँ आई जी स्टार्टेड रीडिंग बुक्स ऑन पास्ट लाइफ रिग्रेशन बाय डॉक्टर ब्रायन वीस। ओके सो यस और ये इफेक्ट बहुत कम लोगों को पता है। मेरा इतना इंटरेस्ट हो गया उसमें कि मैंने अपना भी पास्ट लाइफ रिग्रेशन करवाया टू ओके हैव अ बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ यू नो जो मेरे साथ हुआ है वो क्यों हुआ। और फिर मेरा ओके इतना हो गया दैट आई डिड अ शॉर्ट कोर्स ऑन पास्ट लाइफ रिग्रेशन फ्रॉम कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ हिप्नोसिस। ओके सो या सो आई बिकेम अ सर्टिफाइड हिप्नोथेरेपिस्ट। तो सबसे पहली मेरी जो एक्टिविटी थी मैंने अपने घर में ही एक छोटा सा काउंसलिंग क्लिनिक वो खोला एंड आई वाज लकी बिकॉज मेरे सर्कमस्टांसेस जिनको भी पता लगते थे वो लोग फिर मेरे पास काउंसलिंग के लिए आते थे कि ओके दिस गाय कैन गाइड अस बिकॉज ये इतने उसमें से। तो वो काम मेरा बहुत अच्छा चल रहा था व्हेन दिस मॉडलिंग एंड एक्टिंग वाला ऑफर्स लग गए एंड फिर वो मेरा सारा ध्यान इधर डाइवर्ट हो गया और वो मुझे अपना क्लिनिक बंद करना पड़ा। सो सर कोई ऐसी बुक जो आप लोगों को बताना चाहेंगे जो पीपल हु आर ऑलरेडी इन डिप्रेशन कैन एक्चुअली, जो आपकी फेवरेट हो, कैन यू नेम वन फॉर अस? I have got two favorite books. One is Autobiography of a Yogi by Swami Yogananda ji, and that is a best-selling book in the world. इसपे उन्होंने अपनी लाइफ स्टोरी जो है वो बताई है एंड इट्स सो ब्रिलियंट सो स्पिरिचुअल कि बहुत क्वेश्चंस का जवाब आपको उसमें मिल जाएगा। एंड द अदर बाय डॉक्टर ब्रायन वीस मैनी लाइव्स मैनी मास्टर्स, जिसपे उन्होंने जो मेन जो लेडी जो रियल स्टोरी पे उन्होंने डॉक्यूमेंट किया और उसके जन्मों का उन्होंने उसमें हिसाब बताया, उससे ये बहुत क्लैरिटी होती है कि जो इस जन्म में हमारे साथ हो रहा है और जो हमारे एक्शंस हैं उनका क्या नतीजा निकलता है। तो ये दो बहुत अच्छी हैं, दे आर वेरी नाइस बुक्स। थैंक यू सर. सो आवर नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रॉम आवर टीम इज, आपकी लाइफ में व्हाट वाज द मोस्ट चैलेंजिंग पार्ट ऑफ ड्यूरिंग द ट्रांजिशन? कुछ चैलेंजेस भी आए होंगे आपकी लाइफ में जब आप एक
अपना आपने ट्रांसफॉर्मेशन स्टार्ट किया, तो यस उसके बारे में आप शेयर. मोस्ट चैलेंजिंग टास्क वाज लॉस्ट माई मोटर फंक्शन एंड वर्टाइगो था एक्सट्रीम, तो मैं 10 कदम लेना भी मेरे लिए बहुत मुश्किल था. बट सबसे पहला टास्क यही था, वॉन्टेड टू रिकवर, कि मुझे चलना है, यू नो दैट वॉज द स्पिरिट, आई हैव टू वॉक, यू नो. चलने वजह से बहुत डिपेंडेंस क्रिएट हो गया था बाकी सबके ऊपर. आई वुड डिपेंड कि मेरा हाथ पकड़ो, टॉयलेट लेके जाओ, या मुझे मार्केट भी अगर जाना है तो. यस, इट वॉज वेरी टफ. तो चैलेंज वॉज टू स्टार्ट वॉकिंग अगेन, एंड दैट वॉज एक्सट्रीमली चैलेंजिंग. फियर, आई वुड फियर कि मैं गिर जाऊंगा और मेरे को चोट लग जाएगी, मेरी हड्डी टूट जाएगी, तो फिर से बैठ. सो वो जो पीरियड था 3-4 महीने का जिसमें मैं चलने की कोशिश कर रहा था दोबारा से, वो बहुत स्ट्रेसफुल था, बहुत चैलेंजिंग. सबसे बड़ा सर, जब आपके 3 से 4 महीने निकल गए इस फेज के एंड यू स्टार्ट फीलिंग एक्टिव अगेन, तो आपको कैसा फील हुआ दैट यू आर कमिंग बैक टू द सेम नॉर्मल रूटीन? गाना तो हिंदी का है बट वो मेरे ऊपर भी अप्लाई है कि पंछी बनू उड़ती फिरू मस्त गगन में, बिल्कुल बिल्कुल यहाँ के चमन में. तो वो तो सर आप पे अप्लाई होता है बिल्कुल अभी. और वो ट्राइब नहीं किया जा सकता मेरे को, मतलब हवाओं में म्यूजिक सुनने लग गया, जिंदगी एकदम से नई हो गई, वही सूरज जो रोज उगता था वो नया लगने लग गया, एवरीथिंग. एंड आई फेल इन लव विद लाइफ ओवर एंड ओवर अगेन एवरी डे, यू नो. द सिंपल एक्ट ऑफ गोइंग आउट, टेकिंग अ कप ऑफ कॉफी वॉज लाइक, यू नो, अ हॉलीवुड फिल्म इन माई आईज. सारे रंग ज्यादा गहरे दिखने लग गए, सारी चीजें जो बहुत व्यू मेरा चेंज हो गया लाइफ के टूवर्ड्स. ग्रेट सर, गुड टू नो दैट. सर ये जैसे आपको फर्स्ट आपने कब सोचा कि चलो लेट मी अब ऑप्ट फॉर यू नो गोइंग इनटू द इंडस्ट्री, चाहे वो फैशन हो, चाहे टेलीविजन, चाहे बॉलीवुड हो, सो ऐसा कौन सा मोमेंट था आपकी लाइफ में आया आफ्टर गेटिंग फिट दैट यू नो दैट आई शुड अप्लाई फॉर दिस वन नाउ? या माय सिस्टर इनफैक्ट अप्लाइड इन अ फैशन एजेंसी. ओके, और वो भी एजेंसी का कॉल आया था बिकॉज उन्होंने मेरे ऊपर एक आर्टिकल देखा था मैगजीन में, एंड माय सिस्टर दैट कॉल अप बिकॉज आई वाज बिजी इन समथिंग और नॉट एट होम, आई डोंट नो, क्योंकि तब मैं फोन पे इतना डिपेंडेंट नहीं था, अब तो एक मिनट के छोड़ नहीं पाता फोन को. तो शी हैड सेंट माय फोटोग्राफ्स, तो जब उनका कॉल आया तो वो मैंने उठाया फोन एंड टॉक्ड के मैं और मॉडलिंग के, मुझे तो बिल्कुल आता ही नहीं, मैं तो कैमरे के आगे गया ही नहीं, और जिस इंसान को आज से साल पहले चलने में इतनी दिक्कत थी वो मॉडल करेगा. बट देन माय ब्रदर इन लॉ दे एनकरेज मी कि नो, इट्स अ न्यू अपॉर्चुनिटी, ट्राई करो, हैव फेथ. अब अच्छे अब आजकल उस तरह से बुरे नहीं लगते, तो बट अपने दिमाग को, यू नो इट, अपने दिमाग को समझाना बहुत मुश्किल है कि मैं अच्छा लगने लग गया हूँ जो प्रैक्टिस. No, sir. We all really, you know, we all really love you. And जितने भी अभी students हैं, बहुत सारे fitness industry के लोग हैं जो अभी आपको देख रहे हैं, आप इनके लिए कोई एक message या कुछ motivation बोलना चाहेंगे? क्योंकि जैसे कि आपको पता है lockdown चल रहा है, इंडिया में कभी कोरोना वायरस जैसी कोई चीज नहीं थी, सारे trainers अपने घर पे हैं, कोशिश कर रहे हैं कुछ ना कुछ करें. एंड बहुत फिटनेस इंडस्ट्री में जो ट्रेनर्स हैं, बहुत ऐसे हैं जो जिनकी ब्रेड बटर है उनकी सैलरी, तो आप उनके लिए कुछ मोटिवेशन देना चाहेंगे कि लाइफ में गिव अप ना करें? क्योंकि आई थिंक ये 2 महीने जिसने निकाल दिए आने वाले वो सर्वाइव कर जाएगा इंडस्ट्री में. आई एम टेलिंग एवरीबॉडी अभी यहाँ पे, और मैं पहले भी बोलता हूँ कि मैं 61 ईयर्स का हूँ अब, मतलब 61.5 साल का हूँ मैं, और मैंने ऑलमोस्ट 12 to 13 ईयर्स बहुत वेस्टफुल तरीके से, एक वेजिटेशन की तरह, वेजिटेबल की तरह, और कोई उसमें पैसा नहीं मैं कमा रहा था और कुछ मैं प्रोडक्टिव कर नहीं रहा था और बहुत सफर कर रहा था. तो 12-13 साल मैंने निकाल दिए और आज मेरा ये सब कुछ हो गया बिकॉज मैंने हिम्मत रखी. तो 2 या 3 महीने या 4 महीने जो है वो कुछ, आई नो इट इज वेरी टफ जिनका ब्रेड एंड बटर है, बट भगवान पे और अपने आप पे भरोसा रखिए. धीरे धीरे अब खुल रहा है सब कुछ, मॉल्स वगैरह है वो. गुड़गांव में मैं रहता हूँ तो यहाँ अभी थोड़ा टाइम लगेगा बिकॉज केसेस ज्यादा,
बट आई गेस दिल्ली में खुल रहा है अब धीरे धीरे सब हाँ कुछ. जी सर, आज से ही ओपन हो रहे हैं एंड हैप्पी फॉर एवरीबडी जिनका वो ब्रेड एंड बटर है कि चलो आप एकदम से चाहे पैसे ना भी कमा पाए बट आप एक एक्टिविटी को स्टार्ट कर सकते हैं जिससे कल को आप वापस. एंड आई विश एंड प्रे फॉर एवरीबडी के सबके घर जो है सबके बच्चों को खाना मिले. जी थैंक यू सो मच सर, इट इज लवली बिकॉज बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनके लिए आप इंस्पिरेशन है और आपसे सुनने के लिए मोटिवेट होते हैं. बिकॉज आई वॉज टेलिंग आपके लाइव आने से पहले कि मैं आपसे पर्सनली 2 बारी मिली हूँ अवार्ड शोज में, एंड सेकंड तो मैं गई इसीलिए थी जब मैंने आपको बताया था मैं आपकी स्टोरी सुनने के लिए आई थी. अरे हम मिले थे एंड आई एम सो इंस्पायर्ड फ्रॉम यू. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सर आपके लिए कि आपकी सबसे मेमोरेबल मोमेंट क्या रही अपने आप को ट्रांसफॉर्म करने के बाद, किसी के सब साथ काम करना या किसी रैंप शो पे जाना? हाँ वो सब तो सब कुछ ही मेमोरेबल है सब कुछ. बट सबसे अच्छा मेमोरेबल है जब मैं भारत के सेट पे पहुंचा और ओके सलमान खान जी के साथ एक मेरा ऐसे एनकाउंटर सा एक्सीडेंट सा हो गया तो वो मेरी बहुत मेमोरेबल. और वैसे तो सी आई एम एन आउटसाइडर टू द इंडस्ट्री, मेरे परिवार में से कोई नहीं था एक्टिंग मॉडलिंग में. और जब मैं किसी भी फिल्म के सेट पे जाता हूँ मेरे लिए वो बिल्कुल डिफरेंट और नई दुनिया है. और जब भी मैं स्टार्स को सामने से देखता हूँ और वो मुझे ऐसे रिएक्शन देते हैं कि ओके दिस गाय इज ऑल्सो अ स्टार, यू नो, तो वो एक मतलब फीलिंग वो डिस्क्राइब नहीं की जा सकती. कि जो लोग जैसे हेमा मालिनी जी के साथ शूट किया, सलमान खान के साथ किया, तापसी पन्नू भूमि पे और बहुत से लोगों, तो जो हाँ जी वो क्राउड को जो रिएक्शन देते हैं उससे जो वो रिएक्शन आपको देते हैं वो बहुत डिफरेंट होता है. तो एग्जैक्टली वो चीज बहुत अच्छी लगती है कि मैं फैंस की उस तरफ था हाँ बाउंड्री, जी मैं फैंस के इस तरफ आ गया हूँ, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है. जी ग्रेट सर. आई थिंक आपकी जैसे जैसे आप चीजें बता रहे हैं मैं तो आपकी और नई फैन होती जा रही हूँ. फिर थैंक यू. लॉकडाउन के बाद कुछ ऐसे किसी नए प्रोजेक्ट्स के साथ आप आ रहे हैं जिसमें हम आपको देख सकें? जी बिल्कुल आ रहा हूँ. मैंने कल ही एक मॉडलिंग कॉन्टेस्ट के साथ साइन अप किया है जो दिसंबर में होगा और एमिनेंस इंडिया उस कंपनी का नाम है जो वो कॉन्टेस्ट करवा रहे हैं. सो उसमें मैं ज्यूरी प्लस मैं एक मूवी के लिए शूट ऑलरेडी कर रहा था तो वो टेकअप होएगा दोबारा से क्योंकि दो ही हुआ था. और दो पिक्चरें मेरी रिलीज होनी अभी बाकी हैं, एक तमिल की और एक मलयालम की, और दोनों बहुत बड़ी मूवीज हैं. और बाकी बात चल रही है, रोज ही चल रही है और घर से शूट कर ही रहा हूँ, जो हमारा है वो कर रहा हूँ. जी तो डेफिनेटली कुछ आप हमारे बच्चे वेट करेंगे आपकी तरफ से कुछ इंस्पिरेशन स्टोरी फिटनेस से रिलेटेड. अगर 1 मिनट का आप हमारे लिए वीडियो बना के पोस्ट करें तो वी वुड लव. मैंने एक वेबसाइट भी अपना लॉन्च किया है विच इज कॉल्ड द मैन इनकॉर्पोरेटेड, जिसमें हम फिटनेस से रिलेटेड और बहुत से टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस उसमें, और उसमें ऑलरेडी 3 वीडियोस डाले जा चुके हैं. तो आप सब लोग उसको सब्सक्राइब कीजिए और देखिए और बहुत सी चीजों का वहां जवाब मिल जाएगा. ग्रेट सर. सो सर, कोई आपकी ऐसी इंस्पिरेशन वर्कआउट जब आपने स्टार्ट किया अपने आपको वापस बैक लाने में, किसको आपने सबसे पहले फॉलो किया वर्कआउट करने के लिए? फॉलो मैंने ऐसा कि जब मैं जिम में गया फर्स्ट टाइम और बहुत सालों के बाद मैंने फिट लोग देखे, टोन्ड हाँ लोग जी वहां पे मेंबर्स थे जिम में, जो वहां के ट्रेनर्स थे, तो मेरी आंखें जो है वो रोज ही फटती थी उनको देख के. और मैं रोज ही विश करता था कि भाई मैं इन जैसा कब बनूंगा, कब बनूंगा, कब बनूंगा. तो मतलब आई वॉन्टेड के चाहे एज को गोली मारो मुझे इनके जैसी बॉडी चाहिए. आई टोटली आई अंडरस्टैंड स्टेज पे वैसी बॉडी नहीं बन सकती, बट मैंने एक बेंचमार्क सेट किया कि मुझे इनकी तरह टोन्ड होना है और थोड़ा मैंने कर लिया. सो आई एम वेरी हैप्पी. गुड सर, वेरी गुड. आई मीन दैट इज रियली अमेजिंग. एंड एक छोटा सा लास्ट क्वेश्चन आपका, इफ यू वांट समथिंग टू चेंज इन योर लाइफ, वो क्या कोई ऐसा रिग्रेशन या कुछ आप शेयर करना चाहते हो? मेरी पास्ट लाइफ में नहीं सर, अभी भी, अभी के लिए. हाँ अभी तो आई वुड लाइक टू चेंज फॉर एवरीबडी के ये जो बीमारी है कोरोना ये जी चली, सर हाँ सबके लिए चली जाए. एंड आई वांट दिस चेंज इन द वर्ल्ड के हम पहले मतलब चाहे पहले की तरह नॉर्मल ना हो, हमारा बिहेवियर बदल जाना चाहिए, इंटरनल रिएक्शंस बदल.
नहीं तो ये बीमारी वी ऑल हैव टू बी मोर लविंग एंड मोर टुवर्ड्स एवरीबॉडी ओनली देन यू नो एंड चाहे लोगों को बुरा लगे यहाँ या अच्छा लगे मैं प्योर वेजिटेरियन हूँ और मेरी इस बारे में बहुत सेंटीमेंट्स हैं कि जब तक हम सारी लाइफ को रिस्पेक्टफुली ट्रीट नहीं करने लगेंगे तब तक दुनिया का कुछ गलत होता ही रहेगा so, ये मेरी प्लीज आई थिंक सर ये कर्मा होता है जो सबको वापस जरूर और जैसे आपने बोला कि हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए लाइफ की दैट इज रियली रियली इम्पोर्टेंट बिकॉज हाँ यहाँ पे मैं आपसे एक छोटी सी अपनी चीज शेयर करती हूँ कि जैसे आई एम इन फिटनेस इंडस्ट्री फ्रॉम लास्ट 22 years एंड बिफोर माई बेबी आई वॉज वेरी फिट एंड आई वॉज बट after my delivery I faced scissors and BP shoot for 3 years so abhi tak 5 saal ho gaye but I am not able to come back to my same if I say the same person I was but fir bhi maine wo apni motivation nahi chhodi maine apne baby hone ke baad academy banayi aur aaj tak main 8000 trainers ko train kar chuki hu but कई बारी ऐसा होता है कि लोग आपको देखकर जज करते हैं तो इस पे आप कुछ बोलना चाहेंगे जी बिल्कुल बोलना चाहूंगा कभी किसी को देख के जज नहीं करना चाहिए मुझे भी बहुत सी बातें सुनने को मिलती हैं मेरी एज को लेके सफेद बालों और दाढ़ी को लेके बहुत मजाक उड़ाते हैं लोग बिना चेक किए हुए कि मेरा प्रोफाइल क्या है और मेरी अचीवमेंट क्या है देखिए हैट्स ऑफ टू विमेन आप तो नई जनरेशन को दुनिया में ला रहे हो वो एक इतना नया जन्म है लेडीज की बॉडीज में हॉर्मोन्स में इतना चेंज आता है कि हमें कभी भी किसी के साइज को देख के स्पेशली विमेन के मजाक नहीं उड़ाना चाहिए बिकॉज उनका जर्नी जो है वो हमारे से कहीं ज्यादा टफ है एंड वी शुड रिस्पेक्ट एंड साइज के बारे में लेडीज को लेके तो कम से कम हमें कभी कमेंट नहीं करना चाहिए आप आदमियों पर कमेंट वो भी तब अगर आप खुद फिट हो तो सो एंड फिटनेस थिंग बट विमेन शुड बी रिस्पेक्टेड ऑल All sizes. Yes. Thank you so much, sir. आप कुछ अपने कुछ टिप्स देना चाहेंगे सबके लिए लाइफ को कैसे ट्रीट करें कुछ आप अपनी डाइट में इंक्लूड करते हैं या कुछ भी आप अपना एक छोटा सा रूटीन हमसे शेयर करिए सो हमारे जितने स्टूडेंट्स हैं आपसे इंस्पायर हो सके मैंने मतलब लॉकडाउन में स्पेशली ये रियलाइज किया डाइट तो मैं बहुत अच्छी फॉलो कर रहा था बट मैं बहुत ट्रेवल कर रहा था और मुझे बाहर से खाने की बहुत आदत पड़ गई थी चाहे हेल्थ फूड खाता था मगर मैंने इस में ये रियलाइज किया कि बाहर का हेल्थ फूड और घर का नॉर्मल खाना वो फिर भी बाहर के खाने से बेटर है एंड मैंने घर ही डला हो कुछ भी डला हो तो घर का खाना खाने से मैंने जब लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था तो आई वॉज 82 kgs आज मैंने के बाद अपने आप को वे किया तो माय वेट इज नाउ 77 kgs एंड आई फील वेरी फिट एंड वेरी टोन्ड और सब पुराने कपड़े फिर से आने लग गए तो पेट भर के खा रहा हूं घर का खाना पेट भर के बट मैं वर्क करता हूं रोज जो मेरा वर्क रूटीन है वो जरूर करता हूं और शुगर वगैरह नहीं वो चाहे घर पे कुछ बनाओ दैट आई डोंट एंड कोल्ड ड्रिंक्स एंड ये और वो सब नहीं करता बट घर का खाना जो है वो जी भर के खा रहा हूं आप सबको यही सजेस्ट करेंगे कि घर का खाना खाएं और अच्छे से खाएं एंड इवन इनफैक्ट हम लोगों ने भी ये रियलाइज किया है कि लॉकडाउन में हम लोग भी बिना बाहर का खाना खाए रह सकते हैं यू आर राइट बहुत अच्छे से रह रहे हैं सब हाँ जी सो थैंक यू सो मच सर आप यू बीन एन इंस्पिरेशन फॉर ऑल ऑफ अस एंड एक कोई छोटा सा टिप सबके लिए कि लाइफ को कैसे आई नो आई बीन टॉकिंग फॉर दिस आपसे इसी बारे में बात कर रही हूँ कुछ भी एक अच्छा सा स्किन केयर टिप दे दीजिए सबके लिए बिकॉज यू ऑलवेज ग्लो ऑल द टाइम उससे पहले आई वुड लाइक टू एड्रेस वन कमेंट इन्होंने मेरे को मैसेज भी किया था और यहाँ भी शायद पूछा है कि जो रैंप का रिदम है चलने का हाँ जी म्यूजिक के साथ उसको कैसे अंडरस्टैंड किया जाए सो जो आपकी इंटरनल बीट है ना इमोशन की इमोशनल लेवल बीट है उसको जो है उस लेवल पे लेके आना पड़ता है इनफैक्ट मैंने एक बार मैं हिंदू हूं और मैं साउथ में गया था तो एक मुस्लिम सॉन्ग के ऊपर मुझे मुस्लिम कपड़े डला के रैंप वॉक करवाया गया था बट वो
उनका जो है ना, उनका स्पिरिचुअल म्यूजिक वो इतना मेरे दिल को छू गया कि दैट वाज माय बेस्ट रैंप वॉक. यू नो यू हैव योर इमोशंस टू दैट लेवल, और फिर बीट जो है म्यूजिक का वो अपने आप आपको खटखट खटखट समझ आने लग जाता है. सो अपनी इमोशंस को उस लेवल पे लेके आइए. सो आप क्या कह रहे थे अब, स्किन? यस अच्छा सर, स्किन आपके लिए बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो आप एक स्किन टिप बता दीजिए जल्दी से अच्छी सी. या 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट. यस परयानी, आई एम फ्रॉम पाकिस्तान बट लिव इन सऊदी अरेबिया. ग्रेट ग्रेट. या आई हैव ग्रेट. लॉट ऑफ फैन फ्रॉम पाकिस्तान एंड फ्रॉम द मिडल ईस्ट एंड आई एम सो सो हैप्पी. गॉड ब्लेस यू ऑल, गॉड ब्लेस यू ऑल. अच्छा, स्किन के लिए ना, वैसे तो जो मैंने वेबसाइट बनाया है उस पे मैं वीडियो डालूंगा अपना कि व्हाट इज माय स्किन ओके. और क्या करना चाहिए. बट यहां आपको एक यस सर, यस सर, यू आर ऑडिबल. टिप मैं दे देता हूं कि यू मस्ट वॉश योर फेस प्रॉपरली एट नाइट बिफोर, एंड आमंड ऑयल आता है, प्योर आमंड ऑयल, बादाम का तेल, जी उसको थोड़ा सा 3-4 ड्रॉप जो है ना, जैसे अंडर आई में या हाँ जी. जहां ड्राई स्पॉट्स हैं नोज के अराउंड या फोरहेड पे, वो जरूर लगाइए, बिकॉज दैट इज वेरी फॉर योर स्किन. और वैसे भी जब भी मैं फेस वॉश करता हूँ, चाहे दिन में या कई बार मेकअप भी करना पड़ता है कोई, जैसे होम, तो पहला बेस जो है वो हमेशा आमंड ऑयल का होना चाहिए. सो दिस ओके जी. सर, आपकी वेबसाइट का नेम पूछ रहे हैं लोग सारे जो देख रहे हैं हमें. द मैन इनकॉर्पोरेटेड जी. द मैन, ठीक है. और मैं आप लोगों को डीएम भी कर दूंगी जो जो लोग हमें देख रहे हैं इस बारी यहाँ पे दो शो पे. देयर इन माय बायो, इट्स वेरी मच देयर इन माय बायो. ओके ओके सो और मैं आप लोग सर को फॉलो कर सकते हैं, एंड उनके बायो में उनका वेबसाइट का नाम है. यू कैन फॉलो हिम पे एंड हम वॉच हिज. कर रहे हैं फिटनेस स्टोरीज कर रहे हैं, हम मेकओवर करेंगे लोगों का, फिटनेस पे टिप्स देंगे, डिप्रेशन पे टिप्स देंगे, रैंप वॉक पे टिप्स देंगे, तो बहुत सी चीजें उसमें होंगी. सो यू ऑल मस्ट सब्सक्राइब टू दैट प्लीज. थैंक यू सो मच सर. और आप कुछ कुछ भी आप हमसे शेयर करिए, बिकॉज हम तो आपको सुनते रह सकते हैं. जी बिल्कुल. बस शेयर यही कि पॉजिटिव रहिए हर सरकमस्टेंसेस में. वी आर ह्यूमन बीइंग्स, मूड जो है वो अप डाउन जाते हैं, मेरे भी बहुत जाते हैं, बट देन एट द एंड ऑफ द डे मैं यही सोचता हूँ कि अगर पॉजिटिव एटीट्यूड ना रखा तो उसका नुकसान यही है. दुनिया का तो बाहर कोई भरोसा अब है ही नहीं, ना ध्यान मुझे खुद रखना है. सो इसलिए फिर घूम फिर के मूड ऑफ रहता है थोड़ी देर, और फिर पॉजिटिव हो जाता हूँ कि चलो यार कौन पूछेगा, तुम खुद अपने आप को खुश कर लो. एग्जैक्टली, बिकॉज सर आई थिंक जितना हम वी कैन लव आवर सेल्फ एंड वी कैन टेक केयर ऑफ आवर सेल्फ, दैट्स द बेस्ट थिंग, बिकॉज नोबडी कैन हेल्प अस एंड यस वी आर रिस्पॉन्सिबल फॉर यू नो फॉर आवर थिंग्स. नो एक पीपल, क्वेश्चन आया सर आपके लिए, बहुत फनी सा है. कोई बात कोई भी नहीं, अपनी फनी इंसिडेंट शेयर करिए. फनी फन. यह बताया था, मैं जब फर्स्ट टाइम साउथ में रैंप वॉक के लिए गया तो मैं शो ओपनर था और शो स्टॉपर था, हाँ और जी वो जो उनका धोती होता है जिसे मुंडू हाँ कहते जी हैं, हम यहाँ नॉर्थ में लुंगी कहते हैं, तो मैंने जीवन में वो कभी डाला नहीं था. सो उन्होंने मुझे डलवा दिया एंड दे सेंट, और ऊपर बनियान थी, मतलब कुछ कवर भी नहीं था कि कुर्ता हो तो लंबा उसको कवर कर दे. तो ओके. दे सेट कि अब आप एक बार चल के देख लो, आर यू कंफर्टेबल, एंड आई वाज वेरी अनकंफर्टेबल बिकॉज उसमें चलना जो है ना वो बहुत, क्योंकि उन्होंने बहुत टाइट सी बांधी थी वो, एंड उन्होंने बोला है कि आप एंड में जाएंगे रैंप के, रैंप हेड पे, और उसको आप फोल्ड करेंगे जैसे वो साउथ इंडियंस करते हैं, उसकी छोटी सी मिनी स्कर्ट बना देते हैं उठा के ऊपर. तो ओके ओके उसकी तो बिल्कुल प्रैक्टिस थी ही नहीं. सो आई वेंट टू एंड ऑफ द रैंप, मैंने वो बहुत जोश में बड़े स्टाइल से उठाया और वो मैंने पूरा ही उठा दिया. ओके ओके तो वो तो आपके लिए हम जरूर आपको याद रहेगा लाइफ टाइम. और उसकी फोटोज खींची और दैट ओह, वांटेड टू डाई ऑफ शेम के यार ये क्या हो गया मेरे से. ये अराउंड क्या हो गया. सो ये सर कितने टाइम पहले हुआ होगा ये आपके साथ? 2-1 साल पहले, क्या फर्क पड़ता एग्जैक्टली. सो नाइस सर, ये तो सच में बहुत फनी इंसिडेंट हो गया. फर्स्ट फनी इंसिडेंट एवर. वेरी गुड, चलो आप इसको याद करके आज और भी हंस लिए, दैट्स गुड फॉर अस.
सर कुछ एक आपका बेस्ट आउटफिट जो आप सजेस्ट करेंगे बॉयज, यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन हैं इनके आंसर. हाँ जी, मैन कैन लुक गुड इन विच बेस्ट आउटफिट? ब्लू जीन्स एंड व्हाइट टी शर्ट। आई आई कंप्लीटली अग्री विद दिस. तो आप जितना फाड़ना चाहें, जहां जहां से फाड़ना चाहें फाड़ लीजिए, दे लुक या लुक वेरी गुड। वेरी गुड सर, थैंक यू सो मच सर. गाइज यू कैन पुट आर क्वेश्चंस, अदरवाइज सर विल बी साइनिंग ऑफ इन 5 मिनट्स. एक सर मेरे पास एक क्वेश्चन था प्रियंका का. प्रियंका अगर आप हो हमारे साथ तो प्लीज एक बारी टाइप इन करिए. आपका क्वेश्चन बहुत अच्छा था सर. यू हैव लॉट ऑफ फैंस फ्रॉम पाकिस्तान, आई सऊदी वॉचिंग अस. वेल आई एम वी हैव रीच, समवन फ्रॉम यूएसए, शेरी. थैंक यू सो मच थैंक यू फॉर शेरी, ज्वाइनिंग. थैंक्स अ लॉट। वी हैव सर क्वेश्चन. प्रियंका आर यू देयर? सो यू कैन जस्ट राइट इन सो आई कैन आस्क. सर हाउ डू यू गॉट एन अपॉर्चुनिटी टू वर्क फॉर साउथ इंडियन मूवीज? डिफरेंट लैंग्वेजेस, डिफरेंट अटायर, दो ऑल वेल जस्टिफाइज द रोल. ये क्वेश्चन है. I have told this story many times and it's very interesting. और मैं रवीना टंडन के साथ शूट कर रहा था जयपुर में एक फोर्ट में, एंड मुझे कॉल आया जब ब्रेक था, थोड़ा सा हम लोग बैठे हुए थे। आई गॉट अ कॉल फ्रॉम दिस मैन हु सेड के मैं हेयर कट करवाने गया था एंड मैं कोची से हूँ, और मैंने उनको बोला कि मुझे अच्छे अच्छे हेयर स्टाइल्स दिखाओ, तो वन ऑफ द फोटोग्राफ्स वॉज यूअर्स। तो मैं हेयर कट तो भूल गया बिकॉज आई एम मेकिंग अ मूवी एंड मुझे लग ओके ये बंदा मुझे अपनी मूवी में चाहिए। तो मैंने आपके फोटोग्राफ को रिवर्स गूगल किया, आई डोंट नो रिवर्स गूगल क्या होता है या क्या नहीं ओके होता। तो ओके वहां से केम अप विद माय फोन नंबर, गूगल ने उसको मेरा फोन नंबर या क्या तरीका है आई हैव नो आइडिया, ओके ओके या कॉल किया, आप वीडियो बना के भेज दो। एक दो उसने मुझे डायलॉग्स दिए जो कि थैंकफुली पंजाबी में थे बिकॉज मेरा रोल ओके में सरदार का है, हैप्पी सरदार। वो रिलीज ओके या हिट भी हो गई है और आजकल वो टीवी, सूर्या टीवी जो साउथ का चैनल है, उस पे आप ओके और जावेद जाफर मैं होऊंगा और सब बाकी साउथ के स्टार्स थे। तो मैंने वो बना के भेज दिया, वो रोल मुझे मिल गया और ओके लैंग्वेज की दिक्कत नहीं हुई बिकॉज मोस्टली डायलॉग्स इंग्लिश में या पंजाबी में थे। बट जो मैंने मूवी करी मलयालम की, उसमें मुझे काफी दिक्कत हुई क्योंकि उसमें मुझे मलयालम ही बोलना था और वो ओके बहुत टफ लैंग्वेज है, तो बट किसी तरह से मैनेज हो गया। सो तो आई एम सर वेरी आपको अब मलयालम आती है? आपने पूरा सीखा कि 30 to 40, डबिंग करी? 30 to 40% आती है अच्छा ओके पूरी। ओके बहुत मुश्किल है बिकॉज बहुत डिफिकल्ट लैंग्वेज है, मलयालम इज वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट लैंग्वेजेस, बट समझ लेता हूँ। ओके उसके साथ साथ सर कोई और भी लैंग्वेजेस आती हैं आपको? अब जैसे आप साउथ इंडियन मूवीज में करते हैं वर्क. तमिल में मूवी की है बट वो भी थोड़ी बहुत समझ लेता हूँ, और वो बड़े से बोर्ड ओके टेलीप्रिंटर पे लिखवा लेता हूँ डायलॉग और कैमरे के पीछे रखवा ओके देता हूँ और वहां से गुड बोल देता हूँ। सो इट्स लाइक दैट सर, जी। गुड गुड. सो सर प्रियंका का क्वेश्चन है दैट वी हैव सो मेनी हाई एंड लोज बाय डेज, चाहे दिन हो महीने हो, तो क्या ऐसी इंस्पिरेशन है जो आपको ऑन गोइंग रखती है? आप कोई भी नहीं रोक सकता आपको. दैट इज हर क्वेश्चन. वो अंदर से ही आती है प्रियंका, दैट इज यू नो योर इंटरनल इनबिल्ट सिस्टम। मैंने मतलब ठीक हुआ था, डिप्रेशन से बाहर आया था, तो आई हैड डिसाइडेड बहुत पक्के से, जिसे कहते हैं ना गांठ बांध के मैंने रख लिया था कि अब कोई चीज मुझे जो है ना नेगेटिव नहीं कर सकती, दुखी नहीं, बिकॉज नेगेटिव और दुखी होने का नतीजा मैंने 12-13 साल तक झेला। सो अब मैं डिफिकल्ट से डिफिकल्ट सिचुएशन या सरकमस्टांसेस आ जाए, मैं जो मेरा इंटरनल जॉय है ना उसको मैं और हर चीज को मैं एक नए चैलेंज की तरह लेके, अगर मेरे से हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो मैं फ्रस्ट्रेट, आई गो टू द नेक्स्ट चैलेंज, उसको मैं भूल जाता हूँ ओके कि मेरे से नहीं। ओके तो पॉजिटिव रहना, जॉयफुल रहना बहुत जरूरी, बहुत ही जरूरी। सर आपको डांस करना पसंद है? अरे यू बहुत लाइक पसंद, डांसिंग? यस ऑफ ओके कोर्स, सो मेरे स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि लॉकडाउन के बाद आप सर को इनवाइट करिए. और एक्चुअली आई रन अ प्रोग्राम व्हिच इज कॉल्ड पावर मूव्स एंड पावर मूव्स बॉली फिटेक्स. तो हमारा ये जो प्रोग्राम है ये सबसे पहले मैंने दुबई में लॉन्च किया था, उसके बाद इंडिया में लॉन्च. तो दे ऑल वांट टू सी यू डांसिंग ऑन दैट. सो डेफिनेटली आप हम सर को इनवाइट करेंगे और सर को
अपने साथ जरूर डांस करवाएंगे। अब इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे देखिए, मैंने जो फर्स्ट एक्टिविटी, वन ऑफ द फर्स्ट एक्टिविटीज जो ज्वाइन की थी वेट लॉस के लिए, दैट वाज डांसिंग। तो मैंने डांस ज्वाइन की थी और मेरे दोनों पैरों पे बैंडेज बंधे हुए हैं टांगों पे, और डांस कर रहा हूँ और काफी मैं हैवी हूँ। वो वीडियो मैंने इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे पोस्ट किया है, तो आई लव डांसिंग जी। ओके ओके सर, बहुत चीजें आपने अचीव करी हैं। क्वेश्चन ये है, कुछ ऐसा है जो अभी भी बचा है? जी बहुत कुछ बचा है। डेफिनेटली आई थिंक अभी तो मुझे जेम्स बॉन्ड का रोल करना है। लवली सर, दैट्स द इंस्पिरेशन। पादुकोण सबके साथ हीरो का रोल करना है मुझे, अभी कितना कुछ तो रहता है अभी। वेरी गुड सर, आई थिंक बिकॉज वी बींग एज ह्यूमन बींग्स आर द रैशनल बींग्स, और हमें ड्रीम करना नहीं छोड़ना चाहिए। जितने हमारा ड्रीम अच्छा होगा उतना हम लाइफ में आगे बढ़ते जाएंगे। बिल्कुल, और वो सच्चे होते जाएंगे ड्रीम्स, अगर वो सच्चे दिल से आए हैं तो। यस सर, सो सर थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग इन, एंड वी वुड लव टू हैव यू अगेन ऑन आवर शो। आप कोई भी कुछ बोलना चाहते हैं तो मेरी तरफ से सारे क्वेश्चन पूरे हो चुके हैं, बट अगर आप एक छोटा सा मैसेज दें सबको एक इंस्पिरेशन के लिए, क्योंकि सब आपको एज जेम्स बॉन्ड देखना चाहते हैं आप। मैसेजेस आ रहे हैं। माय मैसेज सर, व्हाट इज दिस, क्या लिखा है ये? लिव लाइफ, लिव लाइफ एट द फुलेस्ट। यस, माय मैसेज, इसको याद रखिए। और जो लोग मुझे फॉलो करते हैं सब ये टैटूज बनवाओ। बट अलग अलग जगह पे, जैसे किसी ने यहाँ पे, किसी ने यहाँ पे, किसी ने बैक पे, एंड बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमेम्बर कि हमें जीवन जो है वो हर पल पूरी तरह से जीना। राइट राइट राइट, देयर शुड बी नो रिग्रेशंस। यस, थैंक यू सर। आई थिंक आपका एक रियल स्टोरी है जो हमें इंस्पायर करती है हमेशा, एंड थैंक यू सो मच फॉर कमिंग ऑन हेल्थ टॉकीज। स्टूडेंट्स को बहुत इंस्पिरेशन मिला, फिटनेस इंडस्ट्री, लॉट ऑफ योर फैंस जॉइंड अस, एंड थैंक यू वंस अगेन फॉर जॉइनिंग इन। Welcome and thanks to all the viewers for the beautiful comments and the support and the love. And I'll see you guys soon. And we'll party karenge or dance karenge. And sir, definitely we will invite you to Go Fitness Academy once lockdown is over. And definitely we have to work out with you because you are a true inspiration. Okay, ji. Okay. Okay, sir. Bye-bye. Thank you so much. God bless everybody. Thank you for joining.